Friends, this is Vikram Prasad Baliawala in USA. I am presenting this video of a unique waterfall in Rotorua area of New Zealand. जो मेरे हिंदी स्पीकिंग भाई हैं, देखिए ये जंगलों के बीच में एक बहुत ही अच्छा वाटरफॉल था जो कि मेरी बहू और मेरे लड़के लेके गए वहाँ और मेरी वाइफ भी गई। लेकिन ये इतना डिफ़िकल्ट था पहाड़ से चलना और फिर नीचे जाना वाटरफॉल को देखने के लिए कि मेरी वाइफ बीच में ही रुकना पड़ा, क्योंकि ये बहुत ही डिफ़िकल्ट था देखने का। फिर भी हम लोग 3 लोग गए और वाटरफॉल देखे, क्योंकि ये इतना यूनिक है, इतना टॉल है और अच्छा है कि हम सोचे कि ले करके हम आपको दिखाएं, और वही हम आपको दिखा रहे हैं। तो आप देखिए और समझने का कोशिश कीजिए कि मैं इस अपने एज 81 में भी बहुत सी वीडियो दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो प्लीज़ देखिए, एंजॉय कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए और कमेंट करके मेरे को इनकरेज कीजिए। सो थैंक यू सो मच, हैव ए वंडरफुल डे, थैंक्स, बाय बाय, नमस्कार।